हरिओम जी। शुक्राने सदगुरु के साथ संगत के। मैं आप ब्रह्मानंद मैनू वेद गावदा, समदृष्टि करके देखो प्यारा नजर आमदा। मैं आप ब्रह्मानंद मैनू वेद गावदा, प्रभु को खोजन में चली मथुरा और द्वारका। प्रभु को खोजन में चली मथुरा और द्वारका, देही में उसका वास उद्यम करो विचार का। देही में उसका वास उद्यम करो विचार का। मैं आप ब्रह्मानंद मैनू वेद गावदा, समदृष्टि करके देखो प्यारा नजर आमदा। प्रभु को खोजन में गई मैं आपा भूल गई। प्रभु को खोजन में गई मैं आपा भूल गई। तन मन में ऐसे व्यापक जैसे दूध में दही। तन मन में ऐसे व्यापक जैसे दूध में दही। मैं आप ब्रह्मानंद मैनू वेद गावदा, समदृष्टि करके देखो प्यार नजर आमदा। मैं पांच कोश से न्यारा मेरा साक्षी स्वरूप है। मैं पांच कोश से न्यारा मेरा साक्षी स्वरूप है। मैं आदि मध्य अंत मेरा यही स्वरूप है। मैं आदि मध्य अंत मेरा यही स्वरूप है। मैं आप ब्रह्मानंद मैनू वेद गावदा, समदृष्टि करके देखो प्यार नजर आमदा। तिलों में जैसे तेल है, मेहंदी में जैसे रंग। तिलों में जैसे तेल है, मेहंदी में जैसे रंग। मैं सर्वव्यापक आत्मा रहता हूँ सबके संग। मैं सर्वव्यापक आत्मा रहता हूँ सबके संग। मैं आप ब्रह्मानंद मैनू वेद गावदा, समदृष्टि करके देखो प्यार नजर आमदा। मत भूलो फटको प्यारे वेला हाथ न आमदा। मैं आप ब्रह्मानंद मैनू वेद गावदा। मैं आप ब्रह्मानंद मैनू वेद गावदा। हरिओम जी। जी हरिओम। सभी प्रेमियों को प्रेम भरी हरिओम, हार्दिक अभिनंदन। सभी ने वाणी का श्रवण किया, आनंद आया, तो बड़ी अच्छी बात है, तरक्की हो रही है हमारी। और कोई ऐसा जिसे थोड़ी कहीं रुकावट भी लग रही हो तो वो भी बोलो। जब मिलते थे मैथ्स के सम्स करने के लिए मिलते थे तो पहले 3-4 तो बड़े आसानी से सॉल्व हो जाते थे, लेकिन उसके बाद में थोड़ा जो मुश्किल होता था वह दम लगाना पड़ता था। यहाँ ठीक है, सहजता की बातें, आत्मा की बातें हमें समझ में आनी शुरू हो गई। पर फिर भी अगर किसी को लगता है कि अभी तक हम ऊंचाइयों को क्यों नहीं छू रहे, हम वहां तक क्यों नहीं पहुंच रहे जहां हमें हमारा सतगुरु देखना चाहता है, सतगुरु में कहाँ देखना चाहता है बताओ। इतना अच्छा लग रहा था कि सच में ही ये पारस से भी बढ़ के, पारस ने तो सिर्फ लोहे को सोना बनाया ना, तो यहाँ तो गुरु आप समान बनाने में लगे हुए। फिर हम क्यों नहीं खुनकी से कहते जो तू है सो मैं हूं, जो मैं हूं सो तू है। कहाँ आ रही किसी के, ऑनलाइन वाले हैं सामने, आज अच्छे प्रेमी बैठे हुए हैं, किसी के मन में कोई प्रश्न आ रहा हो, नहीं पता लग रहा। कई बार ऐसा होता है हमें अपनी अज्ञानता में पता ही नहीं लगता कि हम अपने वो भीतर छिपे अहंकारों को खोज ही नहीं सकते हैं, निकाल ही नहीं सकते हैं। तो फिर हम बात करें ना, है किसी की कोई बात?
वाणी में भी क्या चला उसका, चलो उसी का बता दो। कौन बता रहे, क्या सुना वाणी में? हाँ बताओ। हरिओम जी। हाँ सुजाता बता रहे हैं इधर। शुक्राने के आपके, शुक्राने साथ संगत के। हम भी सत्संग से जुड़े हैं, अभी अपने आप को कर रहे हैं चेंज की, बहुत ऊपर लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो अभी जैसे बोला कि हम सोचते थे कि हम बहुत सबके साथ करते हैं, प्यार किया मैंने सबको ऐसे कि उसने, लेकिन अब आज की जो वाणी में चला कि एक तरफ तो हम प्रेम करते थे, एक तरफ द्वेष करते थे। तो वही सही है कि हम पहले यही करते थे ना, प्रेम तो कर रहे थे साथ साथ, लेकिन एक तरफ द्वेष भी चल रहा था, तो वो गलत कर रहे थे ना। तो अब उससे निकलना है कि हमें प्रेम ही प्रेम करना है, बस यही सीखेंगे। आज की वाणी में मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा। शुक्राने आपके, कुछ थोड़ा थोड़ा पार हम कोशिश कर रहे हैं, और आप निकालोगे तो निकल ही जाएंगे। एक्चुअल में जिसे हम प्रेम कहते हैं ना, हम प्रेम कर रहे थे, वो हमारा प्रेम नहीं था। अगर प्रेम होता तो हमें बड़ी प्रसन्नता मिलती, हम और आगे बढ़ते। प्रेम नहीं था। ये क्या है? ये राग और द्वेष। राग मतलब मोह, जिसे हमने प्रेम कहा, वो प्रेम नहीं था। प्रेम होता है हर किसी के लिए, और मोह होता है अपने दो चार के लिए। तो यहाँ मोह में फंसे हुए थे, या द्वेष में फंसे हुए थे। तो अब जब सदगुरु मिले तो उन्होंने हमें मध्यम मार्ग मिला के खड़ा किया ना, कि राग और द्वेष के बीच में क्या है? प्रेम। अब सत्संग में आकर सही में हमें प्रेम करना आया, क्योंकि पहले जब हम प्रेम करते थे, प्रेम नहीं था, मोह था, फंसे पड़े थे, और हमें उससे एक्सपेक्टेशंस थी कि मैंने इसको किया तो वापसी में ये भी मुझे दे। लेकिन अब गुरु ने हमें वहां से निकाल करके कहाँ खड़ा किया कि हमें दातार बना दिया, हमें देने वाले बना दिया, कि तुम बस देते रहो। क्यों? क्योंकि गुरु भी होशियार हैं, उन्हें भी पता है कि देने में लेना समाया हुआ है ना। तो अब हम जब उस मोह और द्वेष से ऊपर उठने लगे, तो अब प्रेम बहने लगा हर किसी। अच्छी बात है, उठ रहे हैं हम, ऊपर उठ रहे हैं। जो हमारे भयंकर रोग हमें लगे हुए थे, उनसे हमें छुटकारा मिल रहा है। बहुत अच्छी बात। और किसी की? बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा, सही बात है। हर हालत आती है ना, हमें सिखाने के लिए आती है, हमें ऊपर उठाने के लिए आती है। सही में उन दिनों हम सोच रहे थे कि कैसे अंदर से कोरोना काल में ही एक वो जो वाणी निकली थी सुबह सुबह, हमें पता टाइम भी 3:30 बजे का टाइम था। तो कोरोना नहीं, वो भगवान आया था। क्योंकि हर चीज जब भगवान बनकर आती है, तो वो कोरोना काल में देखो जो हमारी तरक्की हुई, तो वो कौन आया था? भगवान ही आया था। तो कैसे बताया हमें कि कहाँ से कृष्ण आए, रा से राम आए, और ना से नानक। और वो 1 साल हमें कितना कितना कुछ सिखा कर गया, और हमें आत्म ज्ञान से जोड़ के गया। तो बहुत अच्छी बात है। इसीलिए ये छोटी छोटी चीजों से ही हम लेसन ले सकते हैं ना, कि जो हालत आ रही है, जो परिस्थिति आ रही है, उसमें हमें कैसे सम रहना है। अब हमें जीवन जीने की कला आ गई कि हमें जीना कैसे है। जीना है तो मौज में जी। सही बात है। जिन घड़ियों में हम हंस सकते हैं, उन घड़ियों में हम रोए क्यों? अब रोने पर कंट्रोल हो गया। पहले तो जरा जरा से छोटी छोटी सी बात को लेकर झट से आंसू निकल आते थे। अब कितने शुक्राने सदगुरु के, सतगुरु ने रोने की मनाही नहीं करी कि रो नहीं, पर अब रोना है तो किसके लिए रोना है? ये आंसू बहे तो किसके लिए? क्या इस नश्वर संसार के लिए? नहीं। अब आंसू बहे भी तो भगवान तेरे लिए बहे ना, कि तू मिल जा। तो ये परमात्मा कभी किसी रूप में, कभी किसी रूप में आकर, वो तो अपना काम कर रहा है, लेकिन सतगुरु के बिना हमें उसके इशारे समझ नहीं आ रहे, नहीं आ रहे थे ना। ये भगवान इशारा क्या कर रहा है? आंसू दिए थे उसने अपने लिए, और हमने लगा दिए नश्वर संसार के लिए। क्या भगवान ने प्रतिज्ञा करी?
तू मेरे लिए 2 आंसू बहा के तो देख, सारी दुनिया के आंसू ना सुखा दूं तो कहना। अभी भी आपके बीच में अगर किसी को भी लगता है कि हमारे संसार के लिए आंसू बहते हैं, तो बात करो। यहां हम आते हैं अपने आप को पलटा देने के लिए। होगा सब कुछ वही जो पहले जीव भाव में होता था, अब वो आत्म भाव में होने लगा। अब हमें आनंद आने लगा। अब हमें ये नहीं लगा हाय उस वक्त हम बड़े विचलित हुए, वो इतनी की इतनी वो लाशें इकट्ठी जल रही हैं, हम देखकर भयभीत हुए। नहीं, हमें वो तैयार करके गया हर पल के लिए कि मौत हर पल सिरहाने खड़ी। वो तो हर पल हमारे सिरहाने खड़ी हुई है, तो हमें वो इससे पहले कि मौत आए हमें ले जाए, उसके पहले पहले हम अपना काम पूरा कर ले। क्या यही सिखाया ना कोरोना जी ने हमें कि पता नहीं है जाने किस गली में जिंदगी की शाम हो जाए, तो जो हम अपना मेन काम करने के लिए आए हैं उसे तो पूरा करें ना। जब तक सदगुरु नहीं मिले थे हमें तो अपने मेन काम का भी नहीं पता था। क्या पता था कि खाना बना लिया और सफाई कर ली और ये कर लिया, इधर चले गए उधर चले गए, दुनिया निभाए, हो गया काम बस। लेकिन ये तो सतगुरु के मिलने से हमें पता लगा ना हमारा मेन काम क्या था। सच में ये जो क्लास है ना, ये अति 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 भाग्यशाली लोगों की है। अभी भी दुनिया से तुम काम पूछो ना कि काम काम क्या है, क्या काम करना है, नहीं समझ आती लोगों को, क्योंकि वो ऐसा ही है जैसे हम थे। हमें कोई पूछता था काम हो गया खत्म, हम कहते थे हाँ हो गया काम, सारा हो गया, खाना भी बन गया, ये भी हो गया वो भी हो गया। यही जो दिनचर्या थी इसी में बड़े खुश थे कि ये हो गया, अब ये हो गया, अब ये हो गया। पर सही में असल काम तो हमारे सदगुरु ने बताया कि तेरा मेन काम क्या है, तू आया किस लिए है। भगवान ने जो तुझे हूबहू अपने जैसा बना के भेजा है वो किसके लिए। कभी सोच में भी नहीं आया था कि भगवान ने हमें हूबहू अपने के लिए बनाया है, अपने जैसा बनाया है। अब सदगुरु के मिलने से हमें हमारी पता लगा ना हम कितने महान हैं। महान हम पहले ही थे, पर हम वो 3 रोग जो लेकर चल रहे थे ना, वो 3 रोग हमें तंग कर रहे और पता भी नहीं था कि ये रोग है। कहाँ पता था कि अहमता ममता करता ये 3 रोग हैं। और रोगों का तो पता लग जाता था, और भी शरीर में कोई तकलीफ आई वो तो पता है कि हाँ मेरे पेट में दर्द है, सिर में दर्द है, मुझे ये तकलीफ है, मुझे वो तकलीफ है। पर सबसे भयंकर रोग जो हमें लगे पड़े थे वो मन के रोग, कि जहाँ अहमता। गुरु ने कितना सहज करके बता दिया कि वो ही संगत करसी जिसने अहमता मारी है। यानी हर बार में वो जो हमारा हर बात में हमारा अहम भाव बीच में होता था, गुरु ने उसका ही खात्मा किया। वो अहम नहीं भी खत्म हुआ तो अहम कौन है। वो छोटे को बड़े में बदली कर दिया, छोटी मैं को मिटा करके बड़ी मैं मिला के खड़ा कर दिया। ममता, मैं हूं तो मेरा है ना, पर मुझे मेरे का ही नहीं पता था मैं ही कौन हूं। उल्टे सब उल्टे चल रहे थे। जो आत्मा की बातें थी वो जीव भाव में लगा रहे थे, और जीव भाव की बातें आत्मा में लगा रहे थे, और पता नहीं था कि आत्मा होती क्या है। तो गुरु ने कैसे हमारे ये जो दीर्घ रोग थे ना, इसी में दवाई भी बना दी। दारू भी इसी में है, दवाई भी इसी में है। बस सिर्फ अपने स्वरूप का निश्चय करने से हमारे अंदर कैसे परिवर्तन आ जाता है। बाहर से हम वैसे ही हैं, कुछ बदलाव हुआ दिखाई नहीं देता, पर मेरे भीतर जो इतना बड़ा बदलाव हुआ वो आज किसकी बदौलत। आज किसकी बदौलत आज हमें खुलकर हंसना आया, खुलकर जीना आया।
क्योंकि आज हमारे सारे राग भय निवृत्त हो गए हैं। एक के जाने का दुख लगता था, एक चिता पर जलते हुए देखते थे, कुछ होता था, लेकिन उन दिनों कितनी कितनी लाशें इकट्ठी जलते हुए दिखाते, किसके लिए? ताकि हमारा भीतर का वो जो डर पड़ा हुआ है ना, वो डर निकल जाए। सच्ची में जो काम हम पिछले साल नहीं कर सके, आज उसको पूरा कर रहे हैं। बस अपने में जो कमी क्या है, संकल्पों में दृढ़ता नहीं है। संकल्प दृढ़ता से नहीं करते। संसार का कोई काम सामने आ जाए, उसके लिए कर लेंगे, हाँ हाँ आज तो मुझे जरूर करना है, आज तो मुझे ऐसा जरूर करना है। पर क्या कभी हमने ये संकल्प किया कि मुझे तो भगवान तेरे वाला काम आज की आज, अभी की अभी करके रहना है? क्योंकि जो काम आज नहीं हुआ ना, वो कल नहीं हुआ। कल कभी आता ही नहीं है, टुमारो नेवर कम्स। तो आज ही करके देखो, अभ्यास करके देखो। अभी ये 10 मिनट की वाणी सुनी, पता नहीं कब कब की वाणी आपके पास होती है, हमें तो खुद भी पता नहीं लगता। वो ही हमें इतना आनंद दे रही थी। दुख है पीछे के, पिछले पास्ट के, तो वो भी हमें दुखी करते हैं। सुख याद आते हैं, वो भी हमें दुखी करते हैं। तो हम पास्ट को एक हिस्ट्री बना लेना, सिर्फ हमें उससे लेसन लेना है। हमारे सामने कोई घटना आई, हमने उससे लेसन क्या लिया? पहले कैसे हालतें आती थी, हम हालतों में बह जाते थे, है ना? वो सालों के साल हमारे भीतर बातें पड़ी, हमें सालती रहती। लेकिन अब गुरु ने हमें चतुर बना दिया कि अब पता है कि इस साइड से जा रहा है, रास्ते में स्पीड ब्रेकर आएगा ही आएगा ना। अगर स्पीड ब्रेकर ना हो तो एक्सीडेंट ज्यादा ही हो। तो हमें पता लग गया सामने स्पीड ब्रेकर आना है, तो हमें अपनी गाड़ी थोड़ी धीमी करके आराम से निकलना है। एक बार अगर गलती हो गई, पर दोबारा तो सावधानी है। इसी तरह से अगर हम हर पल ये सोचेंगे कि आज का दिन है, सुबह उठते ही एक मन में ये विचार आना चाहिए, टुडे इज द लास्ट डे। आया कभी? नहीं। हम तो बरसों के बरस के मंसूबे बनाकर बैठे हैं। अगर ये मन में विचार आ जाए कि टुडे इज द लास्ट डे, आज तो मेरा आखिरी दिन, बस। और आखिरी दिन में क्या कर सकते? इतनी भगवान जी ने हमें वो पिक्चर भी बना बना के दिखाई कि आखिरी समय आ गया है, तो आप क्या करोगे उस वक्त? कौन सा आपके भीतर संकल्प चलेगा? सबको माफी देकर बैठेंगे, सबसे माफी लेकर बैठेंगे। तो क्यों ना वो मैं आज के आज ही ये काम कर दूं? कल तो पता नहीं आए कि ना आए। तो आज का दिन मेरे सुभागा दिन है। टुडे इज द बेस्ट डे। शुक्र है, शुक्र। अपने से अभी बात कर रहे हैं हम, तो अपने से पूछ कर देखो कि जब से सुबह से हमारी नींद खुली है, हमने कितने पल उसके शुक्राने गाए हैं। उठते ही, आंख खुलते ही हमारे दिन की शुरुआत शुक्रानों से शुरू। तो फिर आज का दिन है, शुक्र है हम जाग तो गए, पर किसके लिए? क्योंकि जो कल तक भी मैं अपना काम पूरा नहीं कर पाया, वो काम आज मुझे पूरा करना है। सहजता है, सतगुरु मेरे नाल हैं। तो क्यों ना हम सत्य के मार्ग पर चलते हुए अपना काम जल्दी से पूरा करते हैं। गुरु जब भी मिलते हैं पहली बात ही करते हैं, काम पूरा हुआ, काम पूरा हुआ। अब काम पूरे किस, देखो हमें समझ भी यहाँ आकर मिली ना कि कौन सा काम। अवर काज तेरे किते ना काम, मिल साध संगत बज केवल नाम। बस कि और काम तो वो करवा लेगा, वो हमारे बने हुए हैं, तकदीरों में जो लिखा है वो होता जाएगा। एक एक पल का हिसाब भगवान ने लिखा हुआ है, वो हो जाएगा।
पर मेरे भीतर संकल्प कौन सा है। अगर मैं कहूं कि मुझे इधर जाना है, मुझे उधर जाना है, वो भी प्रारब्ध के हवाले। प्रारब्ध होगी तो ले जाएगी, प्रारब्ध नहीं होगी तो नहीं जाएगी। पर आज भगवान के लिए किया हुआ संकल्प तो भगवान बंधेले है ना, उसे पूरा करके ही रहेंगे। कैसे जब हमने गीता का अध्ययन करते थे तो उसमें कैसे बातें आती थी। भगवान क्या कहते हैं अर्जुन को, अर्जुन तू प्रतिज्ञा कर। खुद नहीं कहते थे कि मैं प्रतिज्ञा करता हूं, नहीं, अर्जुन तू प्रतिज्ञा कर कि मेरे भक्त का नाश नहीं होता। अर्जुन से प्रतिज्ञा कराए, संकल्प उससे करवाया और पूरा भगवान ने स्वयं आके किया। हमें करना क्या है, सिर्फ अपने मन को विचारों को पलटा देने के लिए एक हमें संकल्प करना है। क्योंकि ये सारी सृष्टि जो हम देखते हैं ना, ये हमारे संकल्प से तो है। तो जहां हमने संसार के लिए इतने करते थे, वहां आप भगवान के लिए करें। मेरा हर कर्म भगवान तेरे लिखे लग जा। मुझे अब पता तो लगा ना कि मुझे जीवन मिला किसके लिए था। पहले तो यही पता था, बस यही खाना पीना भोगना, यही जीवन है, इसके आगे नहीं पता था। लेकिन अब गुरु ने हमें बताया ना कि खाना पीना भोगना, इसका पशु समान, वो पशुओं की तरह था। लेकिन सत्संग में आकर गुरु ने जब हमें जीव से ब्रह्म बनाया, कभी कभी अपने आप को शाबाशी दिया करो, अपनी पीठ खुद ही थपथपाया करो कि हमें पता तो लगा हम हैं कौन। पता ही नहीं है गाड़ी कहाँ जा रही है, गलत गाड़ी पे सवार हो रहे थे, मंजिल निर्धारित नहीं थी। सदगुरु ने आकर जब हमारी मंजिल भी निर्धारित की, हमें सही गाड़ी में बिठाया भी। कौन सी गाड़ी, अच्छा मेरी गाड़ी में बैठ। तो भगवान की गाड़ी कौन सी गाड़ी, वो बेगमपुर ले जाने वाली गाड़ी। वो खटोला कौन सा था, वो राम नाम दा उड़न खटोला, रब दी सैर करांदा है। जिथे गमना चिंता कोई, बेगमपुर ले जाता है। आज सामने बैठे प्रेमियों के या जो ऑनलाइन भी है, सबके चेहरे हमारे भीतर ही हैं। तो जब उनके चेहरे भी सामने आते तो अब देखते हैं कैसे खिले खिले हैं। अब हमें तसल्ली हो गई है, ये ऐसे खिले हुए गुलाब हैं, इनको कोई तोड़ नहीं सकता। हाँ, इनकी खुशबू सब ले सकते हैं, पर एक गुलाब को खिलने में समय तो लगता है ना। एक कली को फूल बनने में समय लगता है, फिर उसकी जो खुशबू है वो सब जगह फैलती है। क्या हम भी खुशबू फैलाने में लगे? अपने शब्दों को कैच करो। जो बात आती है ना, वॉच योर सेल्फ, कि अपने आप को देखो। अब हम हैं कौन सी क्लास के स्टूडेंट और हम बातें कौन सी कर रहे हैं। अब अभी शर्म आनी चाहिए। अगर अब भी हमारे भीतर में जीव भाव की बातें आती हैं जो हमें तंग करती हैं, जो हमें परेशान करती हैं, क्या अभी हम उनसे दूर हुए? अब हमारा ब्रह्म भाव कि मैं ही वो ब्रह्म हूं, इतनी सहज युक्ति गुरु ने बता दी कि तुमसे भी नहीं, अपने से शुरुआत करो कि अहम ब्रह्मास्मि। पहले अगर कोई ब्रह्म है तो मैं हूं। पर मेरा कहने से तो नहीं ना होगा। MBBS की क्लास में गए और पहले दिन हमने कहते जी मैं तो डॉक्टर बन गया। कितना कितना एक होशियार डॉक्टर बनने के लिए कितने कितने बरस लगते हैं। और यहाँ गुरु हमें डॉक्टर बनाने में तो लगे, वो तन के डॉक्टर, ये आप मन के डॉक्टर, समय तो लगेगा ना। और गुरु कितनी सहजता से, कितनी जल्दी से हमारा काम करवा देते हैं, अगर भीतर में हमारे चाह।
क्यों शुरू से पढ़ते आते हैं, बोलते आते हैं कि वेयर देयर इज विल देयर इज वे, कि जहां हमारी चाहना है वहां रास्ता निकल ही आता है। तो वो जो थोड़ी सी छोटी सी प्यास को लेकर आए थे, गुरु को पता था ये सभी वही गोपियां फिर से आ गई हैं इकट्ठी होके, जो उस वक्त कृष्ण के समय पर आई थी। अब हमें तो एक एक में वही उसी का दर्शन हो रहा है। गोपी यानी जो अपनी हर इंद्रिय से उसके रस का पान करने में लगी हुई है, वही गोपी। तो अब यहाँ पर कैसे कैसे हमारी इंद्रियों को भी गुरु ने सही दिशा में लगाया। पहले इंद्रिय क्या देख रही थी, क्या कर रही थी, क्या सुन रही थी, और अब हमें हर चीज में गुरु ने भलाई दिखानी शुरू कर दी। तुम करो भला, हम भला ही चाहे। हर इंद्रिय का सही इस्तेमाल होने लगा। अब संसार में जब भारीपन लगता है, पर अगर थोड़ी सी अब जाना भी है, प्रारब्ध लेके जा रही है, तो वहां करना क्या है हमें? दर्शन किसका करना है? सामने कौन है? मैं ही तो हूं, मैं ही तो हूं, मैं ही तो हूं। सच में कितना हमें गर्भातीत कर दिया गुरु ने, क्योंकि हर बात में शुक्राने गाने सिखा दिए। शुक्र है, शुक्र है, शुक्र है। ज्यादा में शुक्र कीजिए, थोड़े में सब्र कीजिए। ज्यादा तो भगवान ने दिया तो शुक्र है, थोड़ा है तो सब्र करो। सहज योग हो गया। कितना अभी देखो, सब कुछ पहले का ही है, सब बदला कुछ नहीं। यहाँ सिर्फ अंदर की मनोवृत्तियां बदलती है। सतगुरु के मिलने से हमारी अंदर की जो मनोवृत्तियां होती है ना, वो बदल जाती है। सही में भाग्य की सराहना तो होती है कि कितने ऊंचे भाग्य हमारे, हमने सदगुरु पाया है। छोटी सी आत्मा को कितना विशाल करके दिखाया गुरु ने। अब हम विशालता में आ गए। देह में थे तो एक में फंसे पड़े थे, लेकिन अब खुद ही बोलते हो, जहां तक जाति दृष्टि है, जहां तक फैली सृष्टि है, सर्व मम रूप है, सर्व मम रूप है। सही में अब प्रेम करने की जरूरत नहीं है। पहले गुरु कहते हैं हर दिन की देखो क्लास अलग होती है ना। एक स्कूल है और नर्सरी से लेके 12th तक बच्चों की क्लासेस होते हैं। नर्सरी की क्लास स्कूल वही है। नर्सरी की क्लास में क्या पढ़ते हैं, फिर आगे 10th में 12th में फिर क्या आगे पढ़ाई मुश्किल होती जाती है ना, वहां क्या पढ़ते हैं। ऐसे ही पहले हम जो थे वो कैसे थे, इसी में ही घट में ही प्रकट कर दिख रहा है। पहले भी संसार था, अब भी संसार है। अब दुखी क्यों नहीं होते? पहले हम कहां फंसे पड़े थे? मन रचित संसार में। परमात्मा के संसार में तो कोई कमी नहीं है, पर हम दुखी कहां हो रहे थे? मन रचित संसार में ना, जो संसार मेरे मन ने बना दिया था, ये मैं और ये मेरे मन। लेकिन अब सर्वमम रूप है। द्वेष में किससे करूं, जब सब जगह है तेरा धाम। तेरा कहेंगे तो भक्ति हो जाएगी। भक्ति में होता है ना तेरा तेरा। लेकिन अगर ज्ञान होगा तो ज्ञान में मैं ही तो हूं, तेरा भी नहीं मेरा। तेरे को कैसे गुरु ने मेरे में बदल दिया? पर थोड़ा लगता है हर क्लास की ऊंचाइयों तक पहुंचने के लिए थोड़ा थोड़ा डिफिकल्ट होता जाता है। पहले जो मेरा था
उसको तेरा करना पड़ा। जो मेरा सो तेरा, उसको तेरेपन को। फिर गुरु, फिर जब हम इतना तेरा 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 कर देते हैं, फिर वो पता नहीं कब वो तेरा जो है फिर मेरे में बदल जाता है। पर अब मेरा कौन सा है? विशालता वाला। मेरा भी नहीं, मैं और मेरा। पहले छोटी मैं थी तो छोटा मेरा था, लेकिन अब जैसे ही हम बड़ी मैं में आए तो मुझ आत्मा, फिर मेरापन भी खस गया कि मेरी आत्मा। नहीं, मेरी आत्मा बोलेंगे तो भी उसमें फिर मैं अलग हो गया, मेरी आत्मा अलग हो गई। लेकिन अब गुरु ने क्या किया? उस मेरे को भी मुझ में बदली कर दिया। माम एकम शरणम व्रज, सर्वधर्म परित्यज्य। इतना सहज है। पर वही है कि अगर गुरु साथ में ना हो, गाइड साथ में ना हो, तो भूल भुलैया में से निकलना मुश्किल। कैसे हम इतनी बड़ी बड़ी बातें लेके जाते हैं गुरु के पास? इतनी बड़ी बात, इतनी बड़ी बात अपने मन में सोची, ये तो बड़ी बात है, आज गुरु को बताएं। तो गुरु भी हैरान हो जाएंगे, ऐसा भी होता है। पर गुरु को क्या है? कुछ भी नहीं। कहते कौन है? हालत बनकर कौन आया? मैं ही तो है। मुझ आत्मा की शरण में आओ ना। मां में एकम शरणम व्रज, मुझ आत्मा की। क्यों बार बार गुरु हमें कहते हैं आत्मा आत्मा आत्मा? ये अब इसका जितना जितना चाहे मन में उच्चारण करो, चाहे बोल कर करो, पर इसी एक आत्मा को करते करते वो कैसे हमारा आनंद प्रकट हो जाता है। अगर हमें अपने आप, अपने शरीर को मानकर अगर हमारा आनंद प्रकट हो जाता तो सत्संग की जरूरत ही नहीं थी। पर कैसे गुरु ने आकर हमें समझाया, तो देह है ही नहीं। जिस देह को हम इतना बड़ा मान के इतने अहंकार में जी रहे थे, तो गुरु ने हमें क्या कहा? तो ये देह ही नहीं है। अचंभा होता है बड़ा, पर पता नहीं लगता ना कि कैसे गुरु बातों बातों में, हमें तो पता नहीं लगता कब वो, जैसे माँ कड़वी दवाई भी बच्चे को बड़े प्यार से पिला देती है, ऐसे गुरु ने वो कड़वी दवाई, दवाई कड़वी थी शुरू में, क्योंकि जो इंसान पूरा का पूरा उसमें लिप्त हो रखा है, देह में ही, देह में ही पड़ा हुआ है, उसको उस देह में से निकाल करके आत्मा में लाके स्थित करना कोई आसान बात नहीं थी। पर चूंकि आत्मा हमारा स्वभाव है, गुरु भी क्या करते हैं, जब लोहा गर्म होता है तभी वार करते हैं। खुद भगवान सब काम स्वयं करते हैं। कोई भगवान कृष्ण को जरूरत नहीं थी अर्जुन को दुर्योधन से छुड़वाने के लिए, भगवान को कुछ जरूरत नहीं थी ज्यादा करने की, पर उन्होंने क्यों इतनी बड़ी रचना करी? कैसे उसके मन में, जैसे कहते हैं ना धरती में बीज डालना हो तो पहले धरती को भिगोते हैं, उसे नरम करते हैं, फिर उसमें बीज डालते हैं। ऐसे भगवान कृष्ण ने क्या किया? पहले अर्जुन को दुख में भिगोया, ये भी मिट्टी का शरीर है ना, उस दुख में भिगोया, फिर उसमें वो बीज डाला। अब किसी को कह के देखो कि युद्ध के मैदान में खड़े होकर के 2 घंटे में सारी गीता का किसी को करवा दे, वहां कोई भगवान का एक नाम पे नहीं लेना चाहता, सुनना चाहता। और भगवान ने कैसे, किस किस तरह से चारों तरफ से उसका मन निकाल करके, मन क्या था? वो जो मोह आ गया, वो मोह के वशीभूत होकर ही तो कह रहा था कि मैंने युद्ध नहीं करना, मैं अपने वालों को कैसे मारूं। सही में हमारी दृष्टि छोटी दृष्टि होती है, सिर्फ देह पर होती है, और गुरु की दृष्टि किस पे होती है? हमारी आत्मा पर। भगवान कृष्ण ने कैसे कह दिया अर्जुन को, मार अर्जुन मार, ये तो सब मरे ही पड़े। और सही बात है, सौभाग्य तो ये है कि वक्ता भी उच्च कोटि का हो और श्रोता भी उच्च कोटि का हो।
श्रोता उच्च कोटि का, यानी जिसने अपना समर्पण कर दिया। तो भगवान ने कैसे उस मिट्टी को गीला करके उसमें आत्मा का बीज डाल दिया और सारी आत्मा की विशेषताएं बता दी। मन को कैसे भगवान ने अलग किया, आत्मा को अलग किया। पता था किसी को? बताओ, किसको पता था कि मन अलग है और आत्मा अलग है? लेकिन अब भीतर में बात कोई आती कभी कभार तो पता लग जाता है, ये मन बोल रहा है, ये मन है, ये शरीर है, इदम शरीरम, ये शरीर की बात है भाई। मैं इससे असंग हूं, मैं इससे परे हूं, मैं इसको देखने वाला हूं। फिर मैं कौन हूं? हम ब्रह्मास्मि। जैसे ही हमें गुरु ने ये बताया कि देह और आत्मा, इसका अलगाव किया, तो अब धीरे धीरे हमारी समझ में आने लगा। सुनते सुनते ना तो मनन होगा, श्रवण मनन निधि ध्यासन की जब बात आती है तो पहले हम आते हैं, सुनते हैं। क्यों? होती तो सारी हमारी अपनी बात है, हमारे स्वरूप की बात है, हमारी आत्मा की बात है। धीरे धीरे हमें प्रिय लगने लगी। अभी जो बात चल रही थी विषय रस की, जब आत्म रस मिला तो विषय रस हमें छोड़ना नहीं पड़ा, छूट गया। अभी भी यहाँ पर बैठे हुए सभी कह रहे छूट गया। वो कब छूटा हमें भी नहीं पता लगा। वो हसंदियां खिलंदियां विच्चे हो गए मुख, तो हमें पता ही नहीं लगा, क्योंकि वो हमारा अपना था। अपनी घोट तो नशा हो, अपनी भांग को घोटा लगा के पिएंगे तो उसमें नशा होगा ना। तो कैसे गुरु ने वो घोटा लगाना भी सिखा दिया, उसका मनन करना भी सिखा दिया। फिर हमारी वो निधि ध्यासन, फिर हमारी रहनी में भी आ गया। रहनी में हमारी में क्या आया? आत्मा तो पहले से ही थी, आत्मा तो पहले से ही थी, आत्मा के बिना तो गुजारा ही नहीं था। लेकिन अब हमारे वो आत्मा के लक्षण, आत्मा के गुण, अब वो हमारे प्रकट होने लगे। अब वो जो चेंज था वो हमें अपने आप ही हमारे भीतर होने लगा। पहले हम डरते थे परिवर्तन से, पर गुरु ने कैसे समझाया कि परिवर्तन तो है ही, सृष्टि का नियम है। परिवर्तन तो सब जगह है। कभी देखते 6 फुट का शरीर, 5 फुट का शरीर कैसे मिनटों में राख में परिवर्तित हो जाता है। पर राख में भी, जैसे कहते हैं ना, सुनार की राख में भी वो सोने के कण होते हैं। ऐसे हमारी भले देह की राख भी हो, उसमें भी वो आत्म तत्व अभी भी है। तभी तो वो राख को भी कैसे ठिकाने लगा के आते हैं, नहीं जी इसे, ये जो शरीर है ये भक्ति का प्रतीक है, इसे जमुना में बहा के आओ। राख को क्या करते हैं, जो हमने देखा कि उसे जमुना जी में प्रवाहित करते हैं। क्यों? क्योंकि जमुना जी भी भक्ति का प्रतीक है और ये राख भी, ये देह भी। देह से ही तो भक्ति होती है। जो कैसे वो हड्डियां होती हैं, वो ज्ञान गंगा, वो गंगा जी में बहा के आओ। सब व्यवस्था भगवान ने सब पहले करी हुई थी, लेकिन चूंकि हमें पता नहीं था तो हम हर घटना का आनंद नहीं ले पा रहे थे। लेकिन अब जैसे जैसे हम सत्संग में आते हैं, हमारी वो चित्त जड़ ग्रंथियां जब हमारी खुलती हैं, चेतन और जड़ की गांठ जब गुरु आकर उसे खोलता है, तो हमें पता लगता है कि है तो परमात्मा, सर्वत्र परमात्मा है। पर ये जो चेतन और जड़ की गांठ पड़ गई थी ना, गुरु उसे खोलता। थे हम चेतन, हमारा वास्तविक स्वरूप चेतन आत्मा, पर हम जड़ में फंस गए। पर गुरु ने उसमें भी बता दिया कि जड़ तोड़े चेतन सब में मैं हूं। राख भी प्रिय होती ना मुर्दे की, उसे भी अपने वाले लेके जाते हैं, वही नहीं छोड़ देते। भाई मुर्दा जलाया तो राख वहीं छोड़ दी, नहीं, उसे भी अच्छे से ठिकाने लगा के आते हैं, क्योंकि उसमें भी वो आत्मा विराजमान है। कहाँ, कौन सी ऐसी जगह है जहां आत्मा विराजमान नहीं? जब है ही आत्मा,
आत्मा के सिवा कुछ बना ही नहीं है, तो अब सबसे प्रेम होने लगा। निष्ठा में भगवान का दर्शन करना सिखा दिया। बोला ना उसको, जो लेके जो सबसे गंदी वस्तु है, तो कहते हैं ये विष्ठा ही होगी। विष्ठा को लेकर आया तो उसने कहा, विष्ठा के अंदर से आवाज आई, मैं सबसे गंदी कैसे हूं, मैं तो अभी भी खाद के काम आऊंगी। यानी एक छोटी से छोटी, जिसे हम गंदी से गंदी चीज भी मानते हैं ना, उसमें भी भगवान ने उसका दर्शन करा दिया। तो फिर गुरु ने हमें फिर आके चेतावनी दी कि जो व्यवहार है उसको व्यवहार से ही काटो, कि डायरेक्ट विष्ठा कोई नहीं खाएगा, पर खेतों में जाके ये खाद का काम करेगी, फिर सबसे अंदर जाएगी, सबके अंदर जाएगी। जब सर्वत्र हमें उसका दर्शन होने लगा, अब ख्यालों में ख्वाबों में कौन है ही आत्मा, सर्वशक्तिमान आत्मा। तो फिर तब इतना हमारा आत्मा का ज्ञान पक्का हो जाएगा, तो फिर हमारे आत्मा के लक्षण अपने आप प्रकट होंगे। अभी भी आते हैं प्रेमी, बात करते हैं, बड़ी खुशी होती है सुन के, अपनी तरक्की की बात बताते हैं। नहीं दीदी, आप कहीं नहीं मन करता जाने का, अब किसी के साथ ऐसी बात करने का मन ही नहीं करता, बेकार में। अब हमारी हर इंद्रिय पर कंट्रोल होने लगा ना। पहले कैसे चल रही है जीवा, चल रही है चल रही है, बोल रहे हैं बोल रहे हैं बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं पता नहीं, कौन सी बातें कर रहे हैं पता नहीं। लेकिन अब गुरु ने हर इंद्रिय का सही उपयोग जब बता दिया, अब क्या है, जो बोल मुख से निकले निकले तेरा तराना, मैं समझू या तू समझे, समझे ना ये जमाना। पहले हम कितनी अपनी क्लैरिफिकेशन देते थे संसार में, मैं सही हूं मैं सही हूं। अब भगवान कहता है तू मौन हो जा, मैं अपने आप तेरा संभाल कर लूंगा। जो भजन बोलती है ना, सांभ गुरु जी संभाल गुरु जी, जब हमारे जीवन में सतगुरु आते हैं, कैसे हमें वो चौतरफा ज्ञान दे करके हमें बिल्कुल निश्चिंत बना देते हैं कि तू ना मान की चिंता कर, ना अपमान की चिंता कर, ना भले की ना बुरे की, किसी चीज की है ही नहीं। मैं तेरा ठेकेदार बनकर आया हूं, अब मैंने तेरा ठेका ले लिया है। फिर जब उसको ठेका दे ही दिया, फिर हम अपने बीच में क्या चलाएं। वो जैसे भी करे जैसे भी करे, वाह वाह, हर बात में वाह वाह गुरु वाह गुरु। वो वाह कब निकली, जब हमने हर बात को हवा हवा करके उड़ा दिया। वाह गुरु, गुरु सच में शब्द नहीं है तेरी महिमा का गुणगान करने के। सदा संग रहे तू हर समय, सोते जागते उठते बैठते हर जगह मेरे साथ है। गुरु, गुरु क्या है, गुरु है वाणी, विच अमृत सारे। इसी वाणी में सारा अमृत भरा हुआ है, इसी में ही हमें बार बार गुरु कहते हैं, डाइव डीप इनटू योर ओन ओशन। तो गोता लगा, भीतर जाके गोता लगा। ये जिधर तेरे अंदर भावनाओं का सागर बह रहा है ना, इसमें गोता लगा। भीतर जाने की कला भी गुरु ने सिखा दी, कितना सुंदर उसने नाम दिया उसका। जो भीतर गया वो तर गया, अपने भीतर से। दूसरे के बारे में मैं जानता हूं, पहले मैं अपने बारे में क्या जानता हूं कि मैं हूं कौन, कहां से आए, कहां पे जाना है। थोड़ा सा शुरू में सोचने विचारने की होती है, फिर तो वो भी छोड़ देते हैं। जब इतना विश्वास हो गया कि मेरा घनी साईं मेरे साथ है, फिर हमने सोचना क्या समझना क्या सब तुम्हीं पे छोड़ दिया। सोचना अब क्या, समझना अब क्या, सब उसी पे छोड़ दिया, छोड़ दिया इस जीवन का सब भार तुम्हारे चरण, सब भार उसके चरणों में छोड़ो बस।
मुश्किल से मुश्किल काम था, बहुत मुश्किल काम था सदगुरु का मिलना। सही में इतनी दुनिया, इतनी दुनिया, इतने लोग, लेकिन इन सब में पूरे सारे संसार में सिर्फ एक सतगुरु, सतगुरु पाया ते हो गई निहाल नहीं सही हो। संसार में हमें क्या कुछ मिला, तब तो हमने नहीं कहा कि हम निहाल हो गए। सतगुरु पाया ते हो गई या निहाल नहीं सही हो। ये सारा सब एक तरफ और मेरा सतगुरु एक तरफ, जिसने मेरे इस जीवन की वैल्यू करवाई। पता ही नहीं था वो हीरा, बेशकीमती हीरा बंधा हुआ था, उसने गधे के गले में उसको डाल के रखा हुआ था कि पत्थर है, बड़ा अच्छा है। जोरी आया, जोरी ने देखा अरे ये तो गधे के गले में बड़ा अच्छा, बहुत कीमती, बेशकीमती हीरा पड़ा हुआ है। उसने उसको बोला ये मुझे देगा? कहते क्यों दूं? कहता अच्छा 10 रुपए ले ले, दे दे, भले जमाने की बात है। वो बेचारा गधे वाला खुश हो गया कि मुझे तो पता नहीं, चलो 10 रुपए में। अब देखो कहाँ कहाँ भगवान बैठे होते हैं। वो जैसे वो जोहरी के हाथ में गया, वो नीचे गिर गया और टूट गया। तो जोहरी को तकलीफ हुई बड़ी कि ये टूट गया, पर उसी वक्त आकाशवाणी हुई कि उसको गधे के मालिक को नहीं पता था ना इसकी क्या कीमत है, पर तुझे तो पता थी ना, तूने इसकी कीमत क्या लगाई? जो लाखों रुपयों का, उसकी तूने कीमत क्या लगाई? 10 रुपए। तो क्या प्रकृति तो न्याय करती है ना, न्याय नहीं होने देती, वो टूट गया, किसी काम का नहीं। ऐसे ही हमारे पास भी बेशकीमती हीरा था, लेकिन हमने इसकी कदर क्या की? इसकी कदर हमारे सदगुरु ने आकर करवाई। ये कितना बेशकीमती चोला तूने पहना हुआ है, इसकी कदर तो कर। इसकी कदर कोई कोई जानदा, जेड़ा कदर जानदा वो ये मोजा मानता। तो गुरु ने कितना बड़ा हमारा काम कराया कि माटी की देह में ही हीरा जना दिया। इस माटी की देह जिसकी हम कोई कदर नहीं कर रहे थे, उसी में हीरा जना दिया। छोटे बड़े हर एक की पहचान दे करके, हर एक को उसकी शरीर की वैल्यू करनी सिखा दी। सही में बहुत गरीब, खाने को नहीं है, ये नहीं है, जा गया पहाड़ के ऊपर, छलांग लगा के यहाँ से जान दे दूंगा। पीछे से आके संत ने पकड़ लिया कि क्या बात है भाई, क्यों मरने जा रहा है? इतनी मुश्किल से मनुष्य देही मिली है, तो तू क्यों इसको बेकार गवा रहा है? कहते नहीं मैं बहुत गरीब हूं, मेरे पास कुछ नहीं है। तो कैसे उस संत ने उसकी एक एक चीज की वैल्यू कराई, एक एक अंग की, जो सब हमें फ्री में मिला। भगवान ने हार्ट दिल फ्री में दिया, कोई पैसा नहीं लिया। लेकिन जब वो थोड़ा सा खराब हो गया, उसका ऑपरेशन करवाने गए तो लाखों रुपए ले लिए। एक एक किडनी की, एक एक आंख की, एक एक हाथ की। कैसे उसने बताया संत ने कि ये तेरा कितना कीमती है, जा दे, जाके उस राजा को दिया। तब उसको समझ आई, कहते क्यों दूं? क्योंकि ये बेशकीमती चोला है ना, बस इस चोले की कदर भी करनी है और इसको इसी जन्म में आके रंगना है। इसको भक्ति के रंग में पहले रंगो, फिर जब भक्ति की इतनी प्रकाष्ठा हो जाएगी, फिर ये हमें सदगुरु कहीं ना कहीं ढूंढने में लगे हुए हैं। हम नहीं सदगुरु को ढूंढ सकते, भगवान ही उस रूप में आता है कि कौन मेरा भक्त ऐसा है जो एक पल के लिए भी मेरे से भी भक्त नहीं है। उसको फिर भगवान अपना ही स्वरूप बता करके, दे करके नहीं, दे तो उन्होंने पहले ही दिया था, पर हमें बताया नहीं था ना। वो पत्थर की कीमत हमें करनी नहीं आ रही थी ना, तो मिट्टी की देह की भी हमें कीमत करनी नहीं आ रही थी ना। लेकिन आज हमें अपने पर नाज होता है कि हमारा ये जो भगवान ने देह हमें दी हुई है, ये भगवत प्राप्ति के लिए।
सब चोलों से उत्तम तेरा चोला है। और इस चोले से आकर हमें काम क्या लेना था? बस इस चोले में आकर हमें अपनी पहचान करनी थी, उसकी भक्ति करनी थी, उसके साथ मिलकर एक होना। यही हमारे जीवन का असली उद्देश्य यही था कि इसकी हमें वैल्यू करनी थी। तो वैल्यू भी हमें हमारी जो है वो सतगुरु आकर करवाते हैं कि देख तेरा कितना बेशकीमती चोला और तूने इसका क्या हाल कर रखा है। उसके लिए कोई जरूरी नहीं है, कोई पढ़ाई लिखाई जरूरी नहीं है, कोई धन का नहीं जरूरी, कुछ नहीं। ये आज कितने ये हुए हमारे संत हुए हैं, संत कबीर बोलो, गुरु नानक बोलो, राम बोलो, कृष्ण बोलो, जो भी है। अब कैसे इनकी जो इनके नाम लिए जाते हैं, कबीर जी क्या थे? एक जुलाहा। गुरु नानक जी क्या थे? एक किसान के बेटे। आज जितने आदर से इनका नाम लेते हो, उतने आदर से क्या कभी उसको याद किए? कौन सा सम्राट था? सिकंदर को याद किए? सिकंदर को याद करते हैं तो सिर्फ वो देने के लिए कि सिकंदर खाली हाथ गया था, बस ये सीख लो उससे। पर उसकी पूजा तो नहीं हो रही ना। जिसने उसके वो कब्रें खुदवा खुदवा के उनके मुख में भी जो दिए होते थे एक एक का सिक्का, वो सिक्का निकलवा के, ताकि किसी के पास एक कौड़ी ना रहे, सब कुछ मुझे मिल जाए, तो उसने वो कब्रें भी खुदवा दी, वहां से भी धन पा लिया। उसको याद किस लिए किया जाता है कि देखो ऐसा सिकंदर बादशाह खाली हाथ गया। बाकी क्या कोई उसकी पूजा करता है? क्या उसे कोई याद रहता है? कभी कभार जब सत्संग में बैठे होते हैं तो याद आ जाता है, तो बोल देते हैं कि वो हमें क्या लेसन देके जा रहा है कि खाली हाथ आए या खाली हाथ जा रहे। पर उन फकीर फकड़ों के ना, आज भी सुबह उठते ही तो रात को सोते भी तो सब समय उनको नमस्कार होता है, क्योंकि उन्होंने अपने जीवन को अब सफल बनाया, अपना भी कल्याण किया, फिर औरों का भी कल्याण। ऐसे हमें गुरु भी यहाँ कहते हैं, सत्संग में आते हो, अपनी पहचान करो, फिर अपनी इस पहचान को बांटो। फिर देखो उसकी कुटिया महल से है ऊंची, नाम की जिसके पास दौलत। छोटी सी कुटिया को कैसे महलों से भी ऊंचा बना दिया। सही में धन्य जगत में वो प्रेमी जिसने प्यार गुरु का पाया है। तो दूसरी लाइन थोड़ी सी मुश्किल होती है, पर जब तक वो नहीं करेंगे काम भी नहीं बनेगा। प्रीतम की प्रीति के पीछे जग सारे को ठुकराया है। क्या हमारे में इतनी पावर आ गई कि हम जग को ठोकर मार दें? अगर जगदीश को देखना है सर्वत्र तो जग को ठोकर मारनी पड़ेगी ना, फिर जग रहेगा ही नहीं, जग बचेगा ही नहीं। इसी जगह में गुरु ने जगदीश का दर्शन करवाया और हमारा जीवन धन्य हो गया। अपने वालों को देख के खुशी होती है ना। पहले अपने वाले कितने थे? लगा लो 100, 50, 200, 400, लेकिन अब तो लगता है जो सारी जितनी सृष्टि है इस सब में मैं ही तो हूँ, दूसरा कोई है ही नहीं। अब वो प्रेम के झरने फूटने लगे ना, कैसे भीतर के राग द्वेष सब गुरु ने लेके खत्म कर दिए, मध्यम मार्ग में आ गए, प्रेम का रास्ता पकड़ लिया, सहजता का रास्ता। भूल जाओ पिछली बातों को, कल क्या हुआ, कल क्या हुआ, जाना पड़ा कल भी गई, ठीक है। संसार में कभी कभार हम तो नहीं चाहते, हम तो पता है हम तो पहले से ही वहां विराजमान है, इस शरीर की प्रारब्ध कहीं ले जाती है। जहाँ गए उनके पति का शरीर शांत हो गया था, उन्होंने बेटों की शादी कर ली, सब कुछ कर लिया जैसे संसार में होता है। होगा उनके मन में कोई मन मुटाव, नहीं बुलाया, और 1% के लिए भी नहीं आया, बल्कि उसके लिए और प्यार उमड़ के आ रहा था कि क्या हुआ, वो तो सब प्रारब्ध अनुसार होता रहता है। अरे प्रेम तो वही है ना, बीच में आती है। भगवान कहाँ कहाँ से हमें हटाना चाहता है, कहाँ कहाँ से जोड़ना चाहता है। एक ही जगह पर बैठे रहेंगे तो नहीं होता ना गुजारा, तो कैसे भगवान अपने से जोड़ने के लिए संसार से हमें तोड़ता भी है। यही है कि जहां भी जाओ अपने आनंद में रहो, अपनी मस्ती में रहो। बस अब हमें प्रेम करने की जरूरत नहीं, मैंने उसे प्रेम किया, नहीं भाई, हमारा स्वभाव ही है, हमारा स्वभाव ही है प्रेम। बने ही हम प्रेम के लिए थे, आए किसके लिए थे, भगवान ने भेजा किसके लिए था? जा मेरे प्यारे वालों से प्रेम कर।
राग द्वेष है ही नहीं, है भी थे तो गुरु ने उनको प्रेम में बदली कर दिया। अब जीवन दा मैनू आनंद आ गया। आया तो थोड़ी सी जिंदगी है, इसको अच्छे से जी के जाए, अच्छे से। जब हम संसार से जाए भी हम हंसे, जग रोए। ठीक है।